Hello everyone, welcome to Global Online. In this lecture, we are going to see NTA UGC NET Paper 1, and in this lecture, we are going to discuss most expected MCQ on Research Aptitude Unit. और आज का जो lecture है, वो based है on the MCQ of Steps of Research. So do watch this lecture to clear all your doubt about the same, and you will receive my lecture every day at 7 in the morning. So do visit our channel every day at 7 in the morning and do watch my lecture to score more marks in the upcoming exam. Before we move forward, I want to tell you that we the Global Online has brought 2000 plus MCQ quick revision PDF in which you are going to get current affairs questions, previous year questions, most expected questions and most repeated questions for the paper 1, and this PDF is available just for rupees 599. To get a PDF, contact on given number. अगर आप ये PDF लेके study करते हो तो मैं sure हूँ कि आपको 70-75 marks easily मिल जाएंगे और आपका paper 1 easily clear हो जाएगा. What you are waiting for? Get the PDF and start your preparation today. Which of the following is the first step in starting the research process? तो यहाँ पर आपको first step पूछी गई है in starting the research process, जिसके लिए यहाँ पर जो first option है वो है researching source of information to locate problem. Second one is survey of related literature, then is identification of the problem, and the last one is searching for the solution to the problem. तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे प्रोसेस ऑफ रिसर्च की, तो इसमें जो फर्स्ट स्टेप होता है वो होता है आइडेंटिफाई द रिसर्च प्रॉब्लम, उसके बाद रिव्यू द लिटरेचर, देन इज स्पेसिफाई अ रिसर्च पर्पस, उसके बाद है कलेक्ट द डेटा, यहाँ पर हम डेटा कलेक्ट करते हैं, देन इज एनालाइज करते हैं एंड इंटरप्रिटेड करते हैं जो भी डेटा हमने कलेक्ट किया है, और जो लास्ट होता है वो होता है रिपोर्ट एंड इवेल्युएट द रिसर्च. So, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो होगा ऑप्शन नंबर सी. आइडेंटिफिकेशन ऑफ द प्रॉब्लम इज द फर्स्ट स्टेप इन स्टार्टिंग द रिसर्च प्रोसेस. इन डेटा प्रोसेसिंग व्हाट डज द एब्रिविएशन SAP स्टैंड फॉर. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपको SAP का फुल फॉर्म पूछा गया है, जिसके लिए जो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है वो है सिस्टम्स एप्लीकेशंस प्रोडक्ट्स, सेकेंड ऑप्शन इज सेल्स एलोकेशंस परचेजेस, थर्ड ऑप्शन इज सिस्टम्स ऑथराइजेशंस प्रोग्राम्स, एंड लास्ट ऑप्शन इज सिस्टम्स एल्गोरिदम्स प्रोसेस. जो SAP है वो वर्ल्ड लीडिंग प्रोड्यूसर है सॉफ्टवेयर का फॉर द मैनेजमेंट ऑफ बिजनेस डेटा प्रोसेस. वर्ल्ड लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ सॉफ्टवेयर. और अगर हम बात करेंगे इसकी फुल फॉर्म की, तो इसका जो फुल फॉर्म है वो यहाँ पर है सिस्टम्स एप्लीकेशन एंड प्रोडक्ट्स. SAP प्रोवाइड्स फ्यूचर प्रूफ क्लाउड ERP सॉल्यूशन दैट विल पावर द नेक्स्ट जनरेशन ऑफ द बिजनेस. द SAP कैन बूस्ट द ऑर्गेनाइजेशन एफिशिएंसी, द प्रोडक्टिविटी बाय ऑटोमेटिंग द रिपीटेटिव टास्क, मेकिंग द बेटर यूज ऑफ अ टाइम मनी एंड रिसोर्सेस. So here the correct answer for this question will be option number 1, that is system application and the products. In using hypothetical deductive research paradigm, which of the following sequence is considered appropriate? And for this, the first option given is hypothesis making, hypothesis testing, arriving at a generalization and a conclusion. Second option is establishing a research problem, then is hypothesis making, then is hypothesis testing, arrive at generalization and a conclusion. Third option is hypothesis making, establishing a research problem, hypothesis testing, arrive at a generalization and a conclusion, and the last one is hypothesis testing, hypothesis making, finalizing the problem, arriving at a generalization and a conclusion. So there are 7 stages. The first one is identifying the board problem area. The second one is define the problem statement. The third one is development of the hypothesis. Then there is the determine the measures. Then is data collection.
देन विल बी योर डेटा एनालिसिस एंड द लास्ट वन इज इंटरप्रिटेशन ऑफ द डेटा. सो दिस आर द सेवन स्टेप्स विच आर देयर इन द हाइपोथेसिस डिडक्टिव रिसर्च प्रैगमैटिज्म. So the answer here for this question will be option number 2, that is a university teacher intended to study the relationship between level of aspiration and the achievement of a rural student. Which design of a research will be the most appropriate in this context? तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है जो university का teacher है वो study करना चाहता है relationship between the level of aspiration and the achievement of the rural children. तो इसके लिए कौन सा जो रिसर्च डिजाइन है वो मोस्ट अप्रोप्रिएट है. ओके, जो जिसके लिए जो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है वो है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च डिजाइन. तो एक्सपेरिमेंटल जो रिसर्च डिजाइन है वो एस्टैब्लिश हुआ था टू कैजुअल रिलेशनशिप बिटवीन द टू और मोर वेरिएबल. एंड जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च होता है उसमें जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है वो मैनिपुलेट होता है एंड अदर जो वेरिएबल्स होते हैं एक्सेप्ट द इंडिपेंडेंट वेरिएबल आर हेल्ड constant. Second one is ex post facto research design. The researcher attempt to trace the effect that has already occurred to its a probable cause. The researcher has a no direct control over the independent variable because it has occurred much prior to producing its a effect. Okay, the achievement of a rural children, the causal factor level of the aspiration, the researcher cannot control or held or no direct control over the level of a aspiration in the children when they achieve something desirable. Third one is historical research design. Historical research study is a meaning and a cause of the past event to interrupt the fact and the effect on the another or on the present event. Yahan par hum jo पास्ट में ऑलरेडी हो चुका है इसकी बात कर रहे हैं. ओके, दैट इज कॉल्ड अ हिस्टोरिकल रिसर्च डिजाइन. इट इज अ सिमिलर टू द एक्स पोस्ट फैक्टो एज द रिसर्चर रिलाय ऑन द डेटा फ्रॉम द पास्ट एंड कांट मैनिपुलेट इट. जो ऑलरेडी हो चुका है उसे रिसर्चर चेंज नहीं कर सकता, उसे मैनिपुलेट नहीं कर सकता. ओके, एंड द लास्ट वन इज सर्वे रिसर्च डिजाइन. सर्वे रिसर्च डिजाइन जो होता है वो हम यूजुअली यूज करते हैं टू कलेक्ट द डेटा. जब भी हम रिसर्च करते हैं तब हम सर्वे मेथड का यूज करते हैं टू कलेक्ट व्हाट, टू कलेक्ट द डेटा. यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो होगा ऑप्शन नंबर 2, दैट इज एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च डिजाइन विल बी मोस्ट अप्रोप्रिएट इन दिस कॉन्टेक्स्ट. विच ऑफ द फॉलोइंग सैंपलिंग टेक्निक इन अ रिसर्च इंप्लाइज रेंडोमाइजेशन एंड इक्वल प्रोबेबिलिटी ऑफ ड्रॉइंग द यूनिट्स. जिसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है कोटा सैंपलिंग, देन इज स्नोबॉल सैंपलिंग, देन इज स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग, देन इज डायमेंशनल सैंपलिंग एंड लास्ट इज क्लस्टर सैंपलिंग. इसके लिए आपको कोड भी दिए गए हैं जिसमें से आपको जो करेक्ट कोड है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है. सो द प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग मतलब कि इट्स अ डिफाइंड एज अ सैंपलिंग टेक्निक. ये जो है वो सैंपलिंग टेक्निक है इन विच द रिसर्चर चूज अ सैंपल फ्रॉम अ लार्जर पॉपुलेशन यूजिंग द मैथड बेस्ड ऑन थियोरी ऑफ द प्रोबेबिलिटी. सो रिमेंबर इट इज अ सैंपलिंग टेक्निक. फॉर द पार्टिसिपेंट टू बी कंसिडर As a probability sample, he or she must be selected using the random selection. The most critical requirement of the probability sampling is that everyone in the population has a known or equal chance of getting selection. जो भी हम sample select करेंगे सबको जो है वो equal chance होता है of getting selected. Because यहाँ पर हम randomly जो है वो sample select करते हैं. Cluster sampling. Cluster sampling is a probability sampling technique where the researcher divides the population into the multiple group of the research and then jo researcher hota hai wo select karta hai from the random group with the sample random and a systematic number technique for a data collection and a data analysis. And jo second one jo hai wo hai stratified sampling jo ki प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग में आता है. स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग जो होता है वो भी एक टाइप है सैंपलिंग मेथड का, इन विच जो टोटल पॉपुलेशन जो होता है उसे डिवाइड किया जाता है स्मॉल ग्रुप में और स्ट्रेटा टू बी कंप्लीटेड इन सैंपलिंग प्रोसेस.
The strata are a form based on the some common characteristic in the population. After dividing the population into the strata, the researcher randomly select the sample proportionally. ओके, यहाँ पर जो है वो सैंपल को डिवाइड किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ सम कैरेक्टर्स, लाइक फॉर एग्जांपल एज, लाइक और अ जेंडर. ओके, ऑन दैट बेस जो पूरा जो सैंपल होता है उसे डिवाइड किया जाता है. तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ऑप्शन नंबर 3, दैट इज सी एंड ई ओनली. स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग एंड क्लस्टर सैंपलिंग विल बी इंक्लूडेड हियर. When a researcher rejects a true null hypothesis, that is H0, in his study and accept the alternate hypothesis, that is H1, what type of a error is likely? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो रिसर्चर है अगर वो रिजेक्ट कर दे थ्रू नल हाइपोथिस इन हिज स्टडी एंड एक्सेप्ट द अल्टरनेट हाइपोथिस, वॉट टाइप ऑफ अ एरर इज लाइकली अकर. तो इसके लिए जो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है वो है टाइप 1 एरर, सेकेंड वन इज टाइप 2 एरर, थर्ड वन इज बोथ टाइप 1 एंड टाइप 2 एरर, एंड द लास्ट ऑप्शन इज नाइदर टाइप 1 नोर द टाइप 2 एरर. तो जो एरर होते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग में वो दो टाइप के होते हैं, एरर वन, टाइप 1 एरर एंड टाइप 2 एरर. अगर हम बात करेंगे टाइप 1 एरर की, तो ये जो होता है वो अकर होता है व्हेन द नल हाइपोथेसिस इज ट्रू बट यू रिजेक्ट इट, and that time the type 1 error is occur. And in this question the situation is same where the researcher is rejecting the true null hypothesis, right, and accepting the alternate hypothesis, that means he is making the type 1 error. जो type 2 error होता है वो produce होता है a false negative which is also known as error of omission. Okay, please remember जो type 2 error होता है उसे error of ओमिशन भी कहते हैं. तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए वो होगा ऑप्शन नंबर 1. व्हेन द रिसर्चर रिजेक्ट अ ट्रू नल हाइपोथेसिस इन हिज और हर स्टडी एंड एक्सेप्ट द अल्टरनेट हाइपोथेसिस, दैट टाइम द टाइप 1 एरर अकर. अ कॉलेज और अ यूनिवर्सिटी टीचर प्लान टू टेस्ट हिज और हर substantive research hypothesis in a major project, which of the following statement are considered relevant in this regard. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी का जो टीचर हो वो प्लान कर रहा है टू टेस्ट हिज अ सब्सटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस इन अ मेजर प्रोजेक्ट. तो इसके लिए नीचे गए में से कौन से जो स्टेटमेंट है वो कंसिडर करने चाहिए. तो इसके लिए जो फर्स्ट वन स्टेटमेंट है वो है सब्सटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस एज टू क्लियरली स्पेसिफाई द रिलेशन अमोंग द वेरिएबल्स. सेकेंड स्टेटमेंट इज रिसर्च हाइपोथेसिस मे बी डायरेक्टेड एट फाइंडिंग आउट डिफरेंशियल इफेक्ट और द रिलेशनशिप. थर्ड वन इज नल हाइपोथेसिस शुड बी फॉर्मुलेटेड बिफोर हेड. देन इज देयर इज अ डायरेक्ट सपोर्ट अवेलेबल फॉर टेस्टिंग द सब्सटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस. एंड द लास्ट स्टेटमेंट इज द फाइनल डिसीजन ऑन द रिसर्च हाइपोथेसिस मे बी रीच इनडायरेक्टली बाय डिसाइडिंग द फेथ ऑफ नल हाइपोथेसिस. इसके लिए आपको कोड दिए गए हैं जिसमें से आपको जो करेक्ट कोड है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है. ओके, When we are talking about a substantive research hypothesis, a hypothesis जो है वो एक idea है that the researcher re-establish as a goal of the study and examine it and replace as a theory when the hypothesis is true in the study conclusion. Okay? The subject matter knowledge and the theory lead to the acceptation regarding the type, strength and possibly the sign of the some association and the hypothesis about the relation that are only indirect. Such a expectation and the hypothesis picture actual properties of the observation unit are called a substantive research hypothesis or simply the research hypothesis. It demonstrates that researcher has some prior knowledge about the research study. It provides the direction for the data collection and it's a interpretation. So provide the direction for the data collection and interpretation.
इट मस्ट बी टेस्टेबल एंड टू बी अ प्रूवन रॉन्ग. द स्टडी अडॉप्टेड द टेक्निक शुड बी कैपेबल टू टेस्ट द हाइपोथेसिस वेदर इट इज अ ट्रू और द फॉल्स. ओके, जो भी हम टेक्निक अडॉप्ट कर रहे हैं वो कैपेबल होनी चाहिए टू टेस्ट द हाइपोथेसिस whether it is a true or false. इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि ए बी एंड ई जो है वो यहाँ पर करेक्ट है. सब्सटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस हैज टू बी क्लियरली स्पेसिफाइड द रिलेशन अमंग द वेरिएबल्स, ये जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर करेक्ट है. जो सेकेंड स्टेटमेंट है, रिसर्च हाइपोथेसिस मे बी डायरेक्टेड बाय फाइंडिंग आउट द डिफरेंशियल इफेक्ट और द रिलेशनशिप, ये भी करेक्ट है. एंड लास्ट वन स्टेटमेंट, द फाइनल डिसीजन ऑन द रिसर्च हाइपोथेसिस मे बी रीच इनडायरेक्टली बाय डिसाइडिंग द फेट ऑफ नल हाइपोथेसिस, ये भी यहाँ पर करेक्ट है. हाइपोथेसिस टेस्टिंग इज द मेन कंसेप्ट इन विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप ऑफ द रिसर्च. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो हाइपोथेसिस टेस्टिंग है वो मेन कंसेप्ट है गिवन विच ऑफ द टाइप ऑफ द रिसर्च, जिसके लिए जो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है वो है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च. एक्सपेरिमेंटल रिसर्च टेस्ट द हाइपोथेसिस एंड एस्टेब्लिश द क्वेश्चन बाय यूजिंग द इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडिंग वेरिएबल इन द कंट्रोल environment. Experimental research goes a step further and randomly assign the people to a different condition, using the hypothesis testing to make an inference about how this condition affect the behavior. Experimental research is a design for establishing the causal relationship. उसके बाद है हिस्टोरिकल रिसर्च. हिस्टोरिकल रिसर्च जो होता है वो बेस होता है ऑन दी पास डेटा. उसके बाद है सर्वे रिसर्च. सर्वे रिसर्च जो है वो हम यूज करते हैं टू कलेक्ट द डेटा फॉर अवर रिसर्च स्टडी. और लास्ट वन है एक्सर्गेटिक रिसर्च. It is a type of a research which is related to the exegesis. The test doesn't have a fixed meaning. It can be interpreted by the multiples view in the exegetic research. तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ऑप्शन नंबर वन, दैट इज एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज द करेक्ट आंसर हियर. In which scale of measurement, classification order and equality of the unit are ensured? इसके लिए जो first option यहाँ पर है वो है ordinal, second one is nominal, then is interval and the last one is ratio. The scale of measurement, a scale जो है वो device है और an object जो कि used किया जाता है to measure or quantify any event or the another object. In statistics, variables or numbers are defined and categorized using the different scale of the measurement. Okay, each level of the measurement scale has a specific property, जो कि determine करते हैं the various uses of statistical analysis. And there are five scale of the measurement, that is nominal scale, then is ordinal scale, interval scale, ratio scale, and last one is the attitude scale. यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ऑप्शन नंबर थ्री, दैट इज इंटरवल स्केल इज द करेक्ट आंसर हियर. सो हियर इज द लास्ट क्वेश्चन विच यू हैव टू आंसर. द क्वेश्चन इज द डेप्थ ऑफ अ रिसर्च कैन बी जज बाय, जिसके लिए जो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर है वो है टाइटल ऑफ द रिसर्च, देन इज ऑब्जेक्टिव ऑफ द रिसर्च,
देन इज टोटल एक्सपेंडिचर ऑन द रिसर्च एंड लास्ट वन इज ड्यूरेशन ऑफ द रिसर्च. प्लीज ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चन. राइट योर आंसर इन द कमेंट बॉक्स. आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर. टिल देन कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग.